राजा सभी भाइयों को आज आए अपने खेतों पे घूमने के लिए और चलते अपने खेतों की तरफ। और ये हमारे खेतों का रास्ता है, देख सकते हो। ये कोयल की आवाज़ कितनी प्यारी लगती है, देखिए मोरों की। ये देखिए गाइस, देखिए भाइयों, मोर बैठा पेड़ के ऊपर, दिख रहा हो तो आपको। ये आवाज़ें गाँव में या खेतों पे ही मिलती हैं आपको सुनने के लिए, शहरों में नहीं मिलती हैं ये आवाज़ें सुनने के लिए। बहुत बढ़िया आवाज़, मन को भी शांति देती है। खेतों पे एकांत फील होता है और शांति भी होती है। ये देखिए गाइस, ये दूसरा रास्ता घूम के आए हुए हैं अब अपने खेतों की तरफ। ये देखिए आवाज़ सुनते ही भागने के लिए आई हमारी। और कुछ खाने के लिए लाना चाहिए था, याद नहीं रहा भाई इनके लिए कुछ लाने के लिए, खाने के लिए। और ये दूसरा रास्ता है, तो ये पहले रास्ते वहाँ पे ताला लगा हुआ, तो हम आए अब इस वाले रास्ते से। गाइस चलते हैं पानी पीने अब नल पे। ये देखिए तखत खेतों पे VIP वाला, यहाँ पर नहीं देखने को मिलेगा कहीं भी। ये देखिए डिज़ाइन इसकी काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइन बनाई हुई है। ऐसा आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, ये देखिए, ये मोर नाचता हुआ दिखाई दे रहा हो तो आपको, थोड़ा पास जाके दिखाता हूँ आपको, ठीक है। ये देखिए 1 मिनट में जाता हूँ यहाँ से निकल के। धीरे धीरे कोशिश करते हैं, फिसलन हो रखी है। देखिए बंद कर लिए गाइस उसने नाचना, हमें देख कर आवाज़ सुन ली उसने शायद। ये देखिए भाई, यही वाइब होती है खेतों पे आकर थोड़ा बहुत टहलना, घूमना फिरना, नल पे पानी पीना और बढ़िया तरह से। और भाई सुकून भी अच्छा मिलता है खेतों पे आके, बहुत बढ़िया लगता है कि आवाज़, शांति अलग ही फील होता है। शहर से अलग थोड़ा घूमना चाहिए, खेतों पे आना चाहिए, टहलना चाहिए। अपने खेत ना हो कोई दिक्कत नहीं भाई, कहीं भी चले जाओ, कोई खेत वाला मना नहीं करता आपसे घूमने के लिए, कोई कुछ नहीं कहता। बस वहाँ जाके नुकसान ना करें किसी का, किसी के खेत में या किसी भी फसल में कोई नुकसान ना करें। आप टहलो, घूमो फिरो, कोई मना नहीं करता भाई। गाँव के बंदे अलग ही होते हैं, गाँव के लोग कुछ अलग ही होते हैं भाई। घूमना फिरना, टहलना, एंजॉय करना अपना। और फिर मिलते हैं भाई आपसे एक नए ब्लॉग में, ठीक है। टाटा बाय बाय। और हमारे चैनल को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं आपसे एक नई नेक्स्ट ब्लॉग में। टाटा बाय बाय।